अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम आपका काशी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड रिपेयरिंग में। आज एक और नई वीडियो और एक न्यू टॉपिक के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। और ये आज की ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है, स्पेशली हमारे टेक्नीशियन के लिए, वो काम जानते हों या ना जानते हों। अगर आपको CRT टीवी में उसके बाद ऑडियोनिक वूफर में या किसी ऑडियो की किट में कोई मसला पेश आ जाए, तो आपने करना क्या है कि आपने एक ऐसा मॉड्यूल लगाना है उसमें। अगर आपको मैं मिसाल दे रहा हूँ कि आपको आईसी नहीं मिल रही, तो आपने उसकी जगह एक और आईसी लगानी है और आपका साउंड का प्रॉब्लम जो है वो क्लियर नहीं हो रहा, तो आपने एक ट्रिक इस्तेमाल करना है। आपने एक ऑडियो मॉड्यूल जो है आपने उसमें इंस्टॉल कर देना है। वो ऑडियो मॉड्यूल कौन सा है ये मैं आपको बताता हूँ। ये वाला ऑडियो मॉड्यूल है व्यूअर्स, आपने इसको इंस्टॉल करना है और ये किस तरह करना है ये मैं आपको इस वीडियो में बताने लगा हूँ। हमारी वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगर आपको किसी किस्म का भी कोई मसला दरपेश है तो आप काशी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड रिपेयरिंग के साथ टच में रहें, राब्ते में रहें। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0345395878। तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपका फॉल्ट जो है वो हमारे तवज्जुह से दूर हो जाए और आपका ये प्रॉब्लम हल हो जाए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ये ऑन स्क्रीन अभी आपको एक टीवी सेट जो है CRT ये नज़र आ रहा है। तो इस पे जो है मैं आपको लगा के बताऊंगा कि अगर इस किस्म का कोई प्रॉब्लम आ जाए साउंड में आपका, तो आपने उसको किस तरह ये मॉड्यूल जो है यहाँ पे इंस्टॉल करना है। उसके वोल्टेज जो है आपने कहाँ कहाँ से देने हैं, क्या वो वोल्टेज हमारे सर्किट से वर्किंग पोजीशन पे आ जाएंगे या कि आपको अलहदा कोई उसका सिस्टम जो है वो लगाना पड़ेगा। तो ये सारा कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो आपने अपने वोल्टेज को यहाँ पे चेक करना है कि हमारे वोल्टेज 5 वोल्ट कहाँ पे आउट हो रहे हैं। तो ये देखें, ये हमारे ये पॉइंट हैं, ये हमारे 5 वोल्ट हैं। ग्राउंड के साथ आपने ग्राउंड को प्राड को टच करना है और उसके बाद अपने 5 वोल्ट को आपने चेक करना है कि कौन से पॉइंट पे हमारे 5 वोल्ट आ रहे हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो आपके 5 वोल्टेज है इस मॉड्यूल को ऑपरेट करने के लिए। तो ये मॉड्यूल ऑपरेट तब होगा जब ये 5 वोल्ट इसको मिलेंगे। तो सेकेंडली उसके बाद आपने ट्रेस आउट यहाँ पे ये करना है कि अपने इनपुट जो है उसको आपने कौन से पॉइंट है इनपुट वाले और स्पीकर जो है वो कौन से पॉइंट पे आपने इंस्टॉल करना है। तो ये देखें यहाँ पे ये हमारा ग्राउंड और उसके बाद एक रेजिस्टेंस लगी हुई है और उसके आगे ये 5 वोल्ट और ये हमें मॉड्यूल जो है जो मैंने आपको दिखाया था ये मैं इसमें इंस्टॉल करूँगा। और ये आईसी है, आईसी को आपने साइड पे कर देना है क्योंकि इस आईसी की जगह पे मैं ये मॉड्यूल इंस्टॉल करूँगा। और सबसे पहले इसको इस सप्लाई पे जो हमारी टीवी बोर्ड की है इस पे चलाने की कोशिश करेंगे और अगर ना चली तो फिर इसके साथ एक और मॉड्यूल को मैं इंस्टॉल करूँगा, टच करूँगा। तो इस पे स्टीरियो कनेक्शन है व्यूअर्स। यहाँ पे एक तो डबल स्पीकर है इसमें राइट एंड लेफ़्ट और उसके बाद आक्स जो पिन आपने इनपुट लगानी है उसका भी राइट लेफ़्ट एंड ग्राउंड। तो ये चीज़ें जो है ये आपने ध्यान में रखनी है। ग्राउंड की जगह आपने ग्राउंड को लगाना है, राइट की जगह राइट और लेफ़्ट की जगह आपने लेफ़्ट को लगाना है। सबसे पहले आपने यहाँ पे इंस्टॉल करना है अपने 5 वोल्ट, उसकी वार्ड आपने यहाँ पे लगा लेनी है। ये आप पॉजिटिव वोल्टेज और उसके बाद ये व्यूअर्स यहाँ पे ये ग्राउंड। तो ये हमारा यहाँ पे ये प्रॉब्लम जो है सप्लाई वाला ये इस तक कन्वे हो चुकी है। और अगला स्टेप जो है वो मैं आपको बताऊंगा कि आपने कौन सा इसमें लगाना है। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे इसको सप्लाई से ऑपरेट करवाना है ताकि हमारी सप्लाई जो है हमारे इस मॉड्यूल तक पहुँच जाए। और उसके बाद ये क्या सिचुएशन होगी, क्या ये हमारी इसी सप्लाई पे जो टीवी की सप्लाई है उस पे चल जाएगा या कि हमें कोई और एक्स्ट्रा जो है इसमें कोई चीज़ जो है ऐड करनी पड़ेगी। तो ये एंड तक हमारी वीडियो को देखें ताकि आपको इस मॉड्यूल को लगाने की सही तरीके से समझ आ सके। तो ये हमारे 5 वोल्ट हैं और ये हमारा ग्राउंड है। तो यहाँ पे हमारी सप्लाई जो है इस मॉड्यूल तक कन्वे हो चुकी है। ये मॉड्यूल अभी ऑपरेटिंग हालत में है अगर हम इसको सप्लाई देंगे। उसके बाद व्यूअर्स यहाँ पे हमने इसको जो स्पीकर हैं उनको हमने यहाँ पे इंस्टॉल करना है राइट एंड लेफ़्ट को। तो दोनों स्पीकर का जैक जो है आपने उतार लेना है और उसके बाद इन दोनों स्पीकर्स को इंस्टॉल करने के बाद आपने राइट एंड लेफ़्ट स्पीकर जो है उसको आपने यहाँ पे कनेक्शन कर देना है किसी मॉड्यूल के साथ। अगर आप सर्किट में इसका कनेक्शन करना चाहें तो ये आप पे डिपेंड करता है, सर्किट में भी कर सकते हैं और उसके बाद इसमें अलहदा से इस पे भी आप जो है इसको लगा सकते हैं। तो ये आप पे मुनहसर है कि आप इसको किस तरह ऑपरेट करवाएंगे, किस तरह आपने इसको लगाना है। तो व्यूअर्स इसमें 2-3 चीज़ें जो है आपने ध्यान में रखनी है। एक इसकी इनपुट
वो आपने सही लगानी है, और एक इसके वोल्टेज जो हैं वो आपने, और स्पीकर ज़ाहिर बात है आउटपुट उसमें तो आपको भूलने वाला कोई मसला जो है वो दरपेश नहीं होगा। ये और इसके अलावा अगर ये मॉड्यूल जो है ये आप इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, वो मैंने वूफर स्पीकर के बारे में, और ये मॉड्यूल मैंने आपको लगा के उसमें चेक करवाया था। तो ये मॉड्यूल जो है ये बहुत ही कारआमद है, यूनिवर्सल टाइप मॉड्यूल है ये। तो इसको आप कहीं भी इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप का कोई भी मसला है ऑडियो के मुताल्लिक और आपसे वो ऑडियो नहीं बन रही, तो आपने इसको यहाँ पे इंस्टॉल कर देना है। तो तरीक़ाकार बिल्कुल सेम यही होगा जो मैं अभी आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, इसी तरीके से आपने उसको इंस्टॉल करना है। और अगर आपको किसी किस्म का भी कोई मसला दरपेश है तो हर वीडियो में आपको अपना व्हाट्सअप नंबर बताता हूँ 03453958 उस पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। और इंस्टाग्राम पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं, मोहम्मद शफीक PK665। तो ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इससे जो है, और काशी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड रिपेयरिंग का चैनल जो है इसके तवसत से जो भी आपको प्रॉब्लम हो आप हमसे पूछ सकते हैं, और हम इंशाल्लाह हम कोशिश पूरी करेंगे इसको हल करने की। और इनपुट जो है वो व्यूअर्स आपने किसी भी ऑडियो मॉड्यूल पे कहाँ पे लगानी है, ये देखें, एक राइट है इसका जो दूसरा पॉइंट है, और उसके बाद एक लेफ़्ट, वो भी इसका पॉइंट बना हुआ है, ये भी इसका 2 नंबर पॉइंट है, और इस साइड पे जो है ये भी इसका 2 नंबर पॉइंट है। यहाँ पे इसको इंस्टॉल करने के बाद इसकी ऑडियो जो है वो मैं आपको सुनवाऊँगा, और उसके बाद ये और ये 2 पॉइंट जो हैं आपने, ये राइट और ये लेफ़्ट। और व्यूअर्स आपने ग्राउंड जो है इसको भी अहमियत देनी है, इसकी ग्राउंड भी आपने इसका लाजमी लगाना है, क्योंकि जितने भी आर्क्स के या जो भी सिस्टम है उसका ग्राउंड जो है आपने स्ट्रांग लगाना है, ताकि आपको किसी किस्म का भी मसला दरपेश ना हो और हमिंग जो है वो ना आए। तो ये, और उसके बाद ये देखें यहाँ पे हमारा ये कंप्लीट हो चुका है, हमारा ये सर्किट, हमारी ऑडियो भी आप सुन रहे हैं यहाँ पे ये ऑन हो चुकी है। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी आज की ये वीडियो, आज की कावश ज़रूर पसंद आएगी। तो आप इसकी साउंड जो है वो सुने। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। News 24 आज शादी